अस्सलामुअलैकुम। हे गाइस, व्हाट अप एवरीबॉडी, आई होप यू आर ऑल गुड। तो आज आज से मतलब हम करने वाले हैं डे 75 चैलेंज। तो मैं आपको अपनी बॉडी के ऊपर ये एक्सपेरिमेंट करके दिखाऊंगा। वैसे तो बहुत से यूट्यूबर ये करते हैं, लेकिन उनकी बॉडी पहले से बनी हुई होती है, तो कुछ ख़ास फ़र्क नहीं पता चलता अभी उन्होंने इस चैलेंज से क्या हासिल किया, क्या रिजल्ट्स उनको मिले। तो मैं आपको ये चैलेंज अपनी बॉडी के ऊपर करके दिखाऊंगा डेली के डेली। तो मैं डे बाय डे वीडियो आपके साथ शेयर करता रहूँगा कि मैंने 75 दिन में क्या ट्रांसफॉर्मेशन किया। डेली की वीडियो अपलोड होती रहेगी इस चैनल पर। तो चलते हैं एंड देखते हैं।